Hello everyone, a very warm welcome to all my amazing 8th graders. I am your new teacher, I am your new educator, associating and connecting right across from India's best education platform with you all, that is Unacademy. So before I introduce myself and before hum aur aap milkar ye academic journey mein saath mein jaye, it is very important ki main aapko ek important piece of information do. And what is that piece of information? Right, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो कि क्या लिखा है. Ace your exams with Unacademy. Yes, now you all can ace and score amazing marks and pass with flying colors using Unacademy. And that comes with an exciting offer. And what is that exciting offer? कि अब आपको Unacademy के subscription पे flat 10% off मिल रहा है. अगर आप मेरा कोड NA01 यूज करते हैं. Yes, so get ready to use your exam. Let's crack it together. By using this code and let's subscribe to Unacademy Plus and Iconic channels quickly using my code NA01. Now let me introduce myself. Who am I? So hello everyone, I am Nehal and I have recently done my PG diploma in Liberal Studies from Ashoka University. Before that, I've completed a degree in history from Lady Sriram College, India's best arts college, and I've also done a diploma course, a 1-year full-fledged diploma course in conflict transformation and peace studies. In addition to that, I also have teaching experience in teaching across various grades, kids and boards. Yes, so I am ready to bring across all of this experience, all of this knowledge, share with you all the amazing information that I have and get together with you on this academic journey and explore social studies with you. Okay, so usse pehle main aapko bata du ki is subscription ke kuch features kya hai, right? Aap kaise mera code NA01 use karke Unacademy Plus pe subscribe kar sakte hain, jisse aap live lessons le sakte hain apne ghar ke comfort pe aur aapko unlimited access hoga. Ji haan, bharpoor, jitna aap chahe aapko utna access milega sare courses pe using this subscription, right? And you will get a chance to interact and learn from all the top educators in your field in this platform. Uske ilawa, you will get a chance for regular doubt clearing session. All the questions, all the doubts that come in your mind, it will be cleared in this platform, right? Extensive coverage of syllabus hoga, mentorship aur guidance behtareen hogi, and you will also be getting study material. Ji haan, hum aapko notes and study materials PDF format mein provide karenge, jisse jo sare subjects hai wo aapke fingertips pe ho. Saath hi saath practice test. We understand revision and practice is the key for you to ace in your exams, right? Live test series, practice sessions, batch courses, sab kuch, we planned it all for you in one package, and you all can get that package just by subscribing to Unacademy Plus, right? And these are some of the subscriptions that you have. 24 months, 18 months, 15 months, jitne months ke liye aap subscribe karna chahe, aap utne months ke liye subscribe kar sakte hai. But ye yaad rakhiye, the more months that you subscribe to, the lesser amount you will have to pay per month. So fayda aapko pata hai aapki kis cheez mein hai, right? So don't forget to subscribe to our channel to learn from some of the best top educators. So plus subscription ke saath saath hamare paas ek aur subscription hai jise hum kehte hain iconic subscription, jo plus subscription se bhi ek step upar hai, and this is the pricing list for iconic subscription. So aap kya cheez ka wait kar rahe, jaldi jaldi chahiye और अनअकैडमी प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में अपने आप को एनरोल करिए. आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के कुछ एडिशनल फायदे हैं. आपको लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन मिलता है, 1-on-1 लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन का मौका मिलता है, और हम आपको वीकली प्रोग्रेस रिपोर्ट प्रोवाइड करेंगे. आपको डिटेल्ड एनालिसिस देंगे ऑन अ वीक बेसिस कि आपका प्रोग्रेस, आपका ट्रैक रिकॉर्ड कैसा चल रहा है. वो एजुकेटर्स खुद आपके साथ इसमें 1-on-1 इन्वॉल्व होंगे. हम आपको स्टडी प्लानर्स देंगे, हम आपको गाइड करेंगे कि आपको कैसे पढ़ाई करनी चाहिए. व्हाट इज द की फॉर यू टू फिनिश दैट लाइन एंड कम फर्स्ट एज यू क्रॉस दैट लाइन. वी कनेक्ट विद योर पेरेंट्स, एड्रेस देयर कंसर्न्स, एंड ऑल दीज बेनिफिट्स आर अवेलेबल इफ यू सब्सक्राइब टू अनअकैडमी आइकॉनिक, राइट? तो आप क्या चीज का वेट करें, जैसे ये क्लास खत्म हो आपको पता है आपको क्या करना है. यू नीड टू गो एक्सप्लोर अनअकैडमिक प्लस
an iconic subscription and choose the best plan for you and enroll yourself so that you can ace your exams. You can pass out with flying colors with an academy. Okay. So now with that amazing piece of information, with flat 10% off using my code NA01, let's move on to covering what we're supposed to cover for today's class. So all you lovely 8th graders, welcome to the journey of social sciences with educator Nehal Agarwala. Today we'll be exploring the first chapter of history, the part of that book which is known as Our Pasts, right? And today we'll be covering the first chapter, that is how, when and where, right? तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हम कवर कर रहे हैं, कैसे, कब और कहां, राइट, हाउ, व्हेन एंड वेयर. ओके, सो आई एम श्योर मोस्ट ऑफ यू वाज यू नो सिटिंग ऑन दैट साइड ऑफ द स्क्रीन, हिस्ट्री देख के आधे लोगों ने सोचा होगा ओफ हिस्ट्री क्लास, वापस वही सारे डेट्स, वही सारे लंबे नाम, वही सारे जगहों के नाम याद करने पड़ेंगे. बट I am here to change your entire conception about history and to make you realize that history is nothing but fun. Yes, aapne sahi suna, I will make history interesting and fun for you. I will take you on this amazing historical journey that will make you feel that if history is anything, it is to do with fun. It is to explore, it is to be creative, it is to think, right? So, history, is it really about memorizing date? Kya ye sirf dates ratne ke bare mein hai? Is it only about memorizing and knowing the names of only places and people? And ye janna bahut zaruri hai ki hum history aakhir padhte kyun hai? Yaar kya zarurat hai ye janne ki ki British ne India pe kabza kab kiya tha, ya fir you know Mughal ke Akbar ke kaun se raja ne kaun sa monument banaya tha, kisne kaun si ladai ladi thi, kisne kaun se raja ko mara tha. जरूरत क्या है हिस्ट्री पढ़ने की? जरूरत क्या है कि हमें हमारे पास्ट के बारे में पता लगे, हमारे हमारी हिस्ट्री के बारे में पता लगे, राइट? दैट इज समथिंग दैट वी विल एक्सप्लोर टुगेदर थ्रू दिस कोर्स एंड ऑल्सो थ्रू दिस चैप्टर, दैट वाई इज इट इम्पॉर्टेंट टू स्टडी हिस्ट्री एंड व्हाट आर द इम्पॉर्टेंस ऑफ डेट्स, प्लेसेस, नेम्स इन हिस्ट्री, एंड इज हिस्ट्री ओनली अबाउट मेमोराइजिंग दीज नेम्स, डेट्स एंड प्लेसेस, राइट? So let's set on to this journey. But उससे पहले मैं आपके माइंड में एक बेहतरीन मैप प्रिपेयर करना चाहती हूँ कि आज what is the route that we'll be following, right? What are the contents, ताकि आप prepared रहे कि आज हम किन चीजों को cover करने वाले हैं. सबसे पहला topic history and dates, the mega question कि why are dates so important in history, or are dates so important, are dates actually the most important thing in history, right? Which dates? आप कैसे ये डिसाइड करो कि हम कौन से डेट को ज्यादा इंपॉर्टेंट माने और कौन से डेट को कम इंपॉर्टेंट माने? क्यों 1857 इतना इंपॉर्टेंट है और क्यों लेट्स से 1511 इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट? हमें कैसे पता चले कि कौन सा डेट ज्यादा इंपॉर्टेंट है और हम कैसे इंफॉर्मेशन को सिलेक्ट करें और हम कैसे पीरियडाइज करते हैं, दैट इज कि हम कैसे डिफरेंट पीरियड्स में, डिफरेंट टाइम पीरियड्स में हिस्ट्री को डिवाइड करते हैं. तीसरा टॉपिक सोर्सेज टू नो अबाउट हिस्ट्री, कि कौन सी जगहों से, कौन से अलग अलग सोर्सेज से, रिकॉर्ड से हमें हिस्ट्री के बारे में पता चल सकता है. एंड लास्टली इन सोर्सेज, जो डिफरेंट सोर्सेज है, जो डिफरेंट रिकॉर्ड्स है जिनसे हमें हिस्ट्री के बारे में पता चलता है, व्हाट आर द प्रॉब्लम्स विद सम ऑफ दीज सोर्सेज, व्हाट आर द शॉर्टकमिंग्स, दैट वी विल क्विकली एक्सप्लोर थ्रू दिस. ऑलराइट, सो फर्स्ट मेगा क्वेश्चन, importance of dates in history. आपने ये लाइन पता नहीं कितनी बार बोला होगा या कितनी बार सुना होगा. I find history boring because it is all about memorizing dates. History तो काफी boring है यार, because history में तो dates रटने के अलावा और कुछ करना ही नहीं पड़ता. Don't worry guys, don't worry children, I am here to break that myth. मैं आपका ये गलत सोच, ये गलत विश्वास को तोड़ने आई हूं, दैट नो हिस्ट्री इज नॉट जस्ट अबाउट मेमोराइजिंग डेट्स. यस, डेट्स आर इंपॉर्टेंट इन हिस्ट्री, बट हिस्ट्री इज वे मोर एंड बियॉन्ड दैट, इट इज वे मोर फन देन दैट, राइट? हिस्ट्री इज अबाउट चेंजेस, हिस्ट्री बदलाव के बारे में है, राइट? हाउ डू यू गेट टू नो, मैं आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल देती हूँ, राइट?
हाउ डू यू गेट टू नो कि आज जो हमारी सोसाइटी है वो ऐसी क्यों है, राइट? ऐसा क्यों है कि आज यू नो हम सर्टेन यू नो टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ चुकी है, आज ऐसा क्यों है कि हम फ्लाइट्स में ट्रेवल करते हैं और हम घंटों में एक से दूसरे जगह दुनिया के पहुंच जाते हैं, बल्कि 100 साल पहले ऐसा नहीं हो पाता था, राइट? ऐसा क्यों हुआ कि ब्रिटिश ने इंडिया पे कब्जा किया? ऐसा क्यों हुआ कि इतने नए नए रिलीजन जैसे हिंदुइज्म, इस्लाम आए, राइट? तो क्या बदलाव होते आ रहे हैं? आपने ये सुना होगा कि यू नो चेंज इज द ओनली कॉन्स्टेंट, राइट? कि संसार का नियम है कि बदलाव होता है, राइट? एंड हिस्ट्री हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड दैट चेंज. कि पास्ट में आप चेंज कैसे डिटरमाइन करते हो, कि कंपेयर करते हो, राइट? कि पहले क्या था और अब भी क्या है, तो वैसे ही पास्ट में क्या चीजें थी और अब भी वो कैसे चेंज हुई है, और वो हम कैसे जान सकते हैं? जब हम हिस्ट्री के बारे में पढ़े, जब हम पास्ट को प्रेजेंट से कंपेयर करें, और जैसे हमने पास्ट की बात की वैसे हिस्ट्री की एंट्री होती है, हीरोइक एंट्री. पास्ट मतलब हिस्ट्री, पहले से लेके, बिफोर वर्सेस आफ्टर, पास्ट वर्सेस प्रेजेंट, दैट यू कैन ओनली कंपेयर, दैट यू कैन ओनली अंडरस्टैंड, दैट यू कैन ओनली नो अगर आप हिस्ट्री के बारे में पढ़ते हैं. तो हिस्ट्री इज ऑल अबाउट क्वेश्चन. आप जाने अनजाने में पता नहीं कितने हिस्टोरिकल क्वेश्चन रोज पूछते हैं, राइट? आप चाय पी रहे हो, आपने एक दिन चाय पढ़ते पढ़ते सोचा कि यार क्या होता अगर चाय नहीं होता, क्या होता मैं सुबह सुबह क्या पी रही होती या क्या पी रहा होता, या फिर यार चाय आती कहाँ से है, चाय की हिस्ट्री कहाँ से हुई, पहली बार चाय उगा कहाँ, ये सारे क्वेश्चन. सिमिलरली या फिर कुछ ऐसा पूछना कि यू नो कि आप ट्रेन में ट्रेवल कर रहे हो, राइट? यार ट्रेन रेलवे इंजन आई कब, यू नो उसका इन्वेंशन कब हुआ, उसका उसके निर्माता कौन थे, ये सारे क्वेश्चन जब आप पूछते हो, मतलब सोसाइटी में ऐसा क्या हुआ होगा कि लोगों को ट्रेन की जरूरत पड़ने पड़ी, राइट? तो ये सारे क्वेश्चन जो आप पूछते हो कि चीजें कहाँ से आई, चीजें पहले कैसी थी, व्हाट वाज पास्ट लाइक, पहले लोग कैसे रहते थे, है ना? आपने देखा होगा कि यू नो बहुत सारे कार्टून्स में या फिर बहुत सारे यू नो पिक्चर्स, इमेजेस बहुत कॉमन होते कि पहले के लोग एक सर्टेन वे में रहते थे, वो उस तरह के कपड़े नहीं पहनते थे, उनके पास इतनी सारी टेक्नोलॉजी नहीं थी, वो उस तरह का खाना नहीं खाते थे जैसे हम खाते हैं. तो ये सारे चेंजेस एक दिन यू नो वन फाइन डे इट जस्ट डिडंट हैपन, रातों रात ये सारे चेंजेस नहीं हो गए, इनको मिलियंस एंड बिलियंस अरबों करबों साल लगे हैं ये चेंजेस को होने में. एंड हम ये चेंजेस तभी समझ पाएंगे जब हम हिस्ट्री को एक प्रोसेस की तरह देखेंगे, जब हम हिस्ट्री को समझेंगे कि हिस्ट्री का लेंस यूज करेंगे, राइट? ये समझने के लिए कि क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं, राइट? एंड टू सी कि हिस्ट्री इज अ प्रोसेस, राइट? जैसे एक प्रोसेस यू नो स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं, वैसे सोसाइटी में कैसे चीजें स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रही है, राइट? और वो कैसे प्रोसेस एक फॉर्म हो रहा है जिसके थ्रू सोसाइटी चेंज हो रही है, राइट? एंड कई बार क्या होता है, ये जो टाइम होता है ये आप प्रिसाइज टाइम नहीं बता सकते, क्योंकि जैसे मैंने बोला कि कुछ इवेंट एक प्रोसेस के थ्रू और एक पीरियड ऑफ टाइम के थ्रू होते हैं, और उनका कोई एक फिक्स डेट नहीं होता, वो एक स्पैन ऑफ टाइम में होते हैं. फॉर एग्जाम्पल, अगर आज मैं आपसे पूछूं कि ह्यूमन बींग्स कब यू नो उन्होंने वो उस तरह का खाना खाने लगे जैसा खाना हम आज खाते हैं, या वो कैसे उस तरह के नॉर्मल कपड़े पहनने लगे जैसे हम आज पहनते हैं, या फिर अगर मैं ये पूछूं कि ब्रिटिशर्स जिन्होंने इंडिया को कॉलोनाइज किया था, उन्होंने इंडिया को कब कॉलोनाइज किया था, तो आप इन सब क्वेश्चंस के लिए मुझे कोई एक डेट बता ही नहीं सकते, ये नामुमकिन है, क्योंकि इन सब चीजों को होने में एक प्रोसेस लगा था जो बहुत सालों तक चला था, राइट? तो इसीलिए ये सब जो डेट आप अप्रोक्सीमेट डेट बताते हो कि हाँ जी ब्रिटिश ने प्रोबेबली इंडिया को कॉलोनाइज किया था जब वो पहली बार ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी 1600 में से लेके 1857 तक, जब पहला फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस होता है जिसको हम पेजेंट रेबेलियन भी कहते हैं, राइट? तो देख आपने मुझे कितना ज्यादा अप्रोक्सीमेट टाइम बताया. सिमिलरली अगर आज मैं आपसे पूछूं कि यू नो कि इंडस्ट्रियलाइजेशन दैट इज कि इंडस्ट्रीज कब आनी शुरू हुई, तो आप मुझे कोई एक डेट नहीं बता सकते, क्योंकि अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइम पे इंडस्ट्रीज आई और उनको काफी साल लगे डेवलप होने में, राइट? तो ये सारे प्रोसेसेस होते हैं जिनको काफी साल लगते हैं, तो आप एक बड़ा ब्रैकेट ऑफ टाइम, एक अप्रोक्सीमेट टाइम उन पे असाइन कर देते हो, एक पीरियड उन पे असाइन कर देते हो, बट आप एक एग्जैक्ट डेट टाइम बता ही नहीं सकते.
लेकिन साथ ही साथ कुछ ऐसे इवेंट्स भी होते हैं जिनके लिए आप एग्जैक्ट डेट बता सकते हो। सपोज मैंने आज आपसे पूछा कि औरंगजेब राजा कब बना था, तो आप मुझे बता सकते 1717 में औरंगजेब राजा बना था, तो उसके लिए एक एग्जैक्ट डेट है। अगर मैं आपको पूछूं कि डायनासोर्स कब एक्सटिंक्ट हुए थे, तो आप मुझे उसके लिए एक डेट बता सकते हो। अगर मैं आपसे पूछूं कि रेलवेज कब आए थे इंडिया में, या फिर प्रिंटिंग प्रेस कब आया था, इन सब के लिए आप मुझे एक एग्जैक्ट डेट बता सकते हो। लेकिन जो प्रोसेसेस होते हैं जिनमें काफी वक्त लगता है, और हिस्ट्री में ऐसे ढेर सारी प्रोसेसेस है, उनके लिए आप मुझे लगभग टाइम बता सकते हो, वो प्रोसेस बता सकते हो, बट आप मुझे एग्जैक्ट टाइम नहीं बता सकते। तो क्या अब आपको लगता है कि हिस्ट्री इज जस्ट अबाउट डेट्स? क्या आप फिर भी यही सोचते हो कि हिस्ट्री इज ओनली अबाउट डेट्स? हाँ जी, आप मुझे कह सकते हो मैम हिस्ट्री तो सिर्फ डेट्स के बारे में है, क्योंकि चाहे अप्रोक्सीमेट डेट्स हो चाहे डेट्स फिक्स्ड हो, है तो डेट्स ना। बिल्कुल सही है डेट्स, लेकिन अब जो तरीका है हिस्ट्री को पढ़ने का वो पहले से काफी हद तक बदल चुका है। पहले क्या होता था, लोग सिर्फ इसमें इंटरेस्टेड थे कि कौन से राजा है, उस राजा ने कौन सी लड़ाइयां लड़ी, वो राजा ने कौन से साल में क्या पॉलिसी लगाई, उस राजा ने क्या किया, बस। तो इन सब चीजों के लिए आप एक डेट बता सकते हो। लेकिन अब वाली जो हिस्ट्री है, जो नए दौर की हिस्ट्री है, जैसे जैसे हिस्ट्री भी एक सब्जेक्ट की तरह आगे बढ़ता चला जा रहा है, जो अभी वाली दौर की हिस्ट्री है वो थोड़ी अलग है, राइट? क्योंकि उसमें क्या होता है कि लोग प्रोसेसेस को बताते हैं कि ठीक है कि वो राजा उस साल में आए तो थे, लेकिन उनके आने के बाद सोसाइटी में क्या क्या बदलाव हुए थे, कि अगर अकबर और अकबर के बाद अगर जहांगीर आया था, तो जहांगीर से लेके अकबर के टाइम पे जो सोसाइटी थी इंडिया की, उसमें क्या बदलाव हुआ था। तो वो उसके लिए आप एक डेट थोड़ी ना बता सकते हो, उसके लिए तो आपको प्रोसेस बताना पड़ेगा। अगर मैं बताऊं कि ब्रिटिश के रहते से और ब्रिटिश ने जब इंडिया को इंडिपेंडेंस दे दी, तब से लेके अभी तक सोसाइटी में क्या बदलाव आया है, तो उसके लिए आप ये थोड़ी ना बोल सकते हो। हाँ, आप ये जरूर बोल सकते हो उन 100 सालों में बहुत बदलाव आया, बट उसके लिए आप उसको डिस्क्राइब करोगे, है ना? आप सिर्फ डेट नहीं बताओगे उसके लिए, है ना? आप उसको और इन डीप जाके स्टडी करोगे। तो आप सोसाइटी, इकोनॉमी, मतलब ट्रेड, मार्केट, कल्चर, ये सारी चीजें भी हिस्ट्री में पढ़ना उतना ही ज्यादा जरूरी हो गया है डेट्स के साथ। तो अब आप बोलोगे कि मैम डेट्स तो इतने सारे हैं और हर दिन कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट होता हुआ हिस्ट्री में, है ना? हर दिन कुछ ना कुछ होता होगा इंपॉर्टेंट, नहीं तो चलो हर दिन एक नया दिन होता है, हम कहते हैं ना। तो मैम आप कैसे बताओगे कि हमारे लिए एक डेट इंपॉर्टेंट है और दूसरा डेट इंपॉर्टेंट नहीं है? हिस्टोरियंस जो है, मतलब जो लोग हिस्ट्री पढ़ते हैं, जो लोग हिस्ट्री लिखते हैं, वो कैसे ये डिसाइड करते हैं कि हमें ये डेट चूज करना है और ये डेट चूज नहीं करना है? और बच्चों ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। मतलब मैं भी एज अ हिस्ट्री स्टूडेंट काफी टाइम तक यही सोचती थी कि भाई 1858 क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, 1857 क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, या फिर 1947 क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, क्यों कोई बाकी और डेट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना? क्यों सपोज 1923 उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना? पर 1919 बहुत इंपॉर्टेंट है, जब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चालू हुआ था। तो ये सारी चीजें क्या होता है, क्योंकि डेट्स अपने आप में इंपॉर्टेंट नहीं होते, 1947 अपने आप में इंपॉर्टेंट नहीं होता। आपके लिए 1947 क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि उस साल भारत को आजादी मिली, इसीलिए। तो वो डेट नहीं, वो डेट जब एक इवेंट के साथ, और वो इवेंट क्या है, इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया, उसके साथ जुड़ जाता है, तब वो डेट इंपॉर्टेंट बन जाता है। इसीलिए सब उन डेट्स में जिसमें कोई इतिहास में कोई इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ है, जिसके वजह से इतिहास बदल गया, या जिसकी वजह से इतिहास में कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुए हैं, वो डेट्स इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। और इस हिसाब से एक हिस्टोरियन सिलेक्ट करता है कि कौन सा डेट इंपॉर्टेंट होगा और कौन सा डेट इंपॉर्टेंट नहीं होगा, ठीक है? तो और यूजुअली क्या होता है कि जो जब आप एक हिस्ट्री लिख रहे होते हो, तो हिस्ट्री को आप चैप्टर्स में डिवाइड करते हो, राइट? आपकी हिस्ट्री बुक भी चैप्टर्स में डिवाइडेड है। और हिस्ट्री को आप चैप्टर्स में क्यों डिवाइड करते हो, ताकि आप कनेक्शंस बना सको, है ना? अगर आप एक चैप्टर से दूसरे चैप्टर में जा रहे हो, सपोज एक चैप्टर बात करता है कि ब्रिटिश इंडिया में कैसे आए, द कमिंग ऑफ ब्रिटिश इन इंडिया, दूसरा बात करता है एक्सपेंशन ऑफ ब्रिटिश रूल, कि ब्रिटिश का जो रूल है, ब्रिटिश का जो राज है वो बढ़ा कैसे, तो आप देख रहे हो कि कनेक्शन डेवलप हो रहा है। पहला कि ब्रिटिश कैसे आए, दूसरा कि ब्रिटिश ने अपना राज कैसा बनाया, तीसरा सपोज 1857 के बारे में बात करता है कि इंडियंस ने ब्रिटिश को कैसे अपोज किया,
चौथा नेशनल मूवमेंट के बारे में बात करते हो तो आप देखोगे कि एक कनेक्शन डेवलप हो रहा है। जब आप चैप्टर्स में हिस्ट्री को डिवाइड कर देते हो टाइम के बेसिस पे, पर चैप्टर्स टाइम के बेसिस पर डिवाइड होता है यूजुअली, ये याद रखना है ना। ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप पहले ये पढ़ लो कि ब्रिटिश का जो रूल है वो इंडिया में कैसे बढ़ा और उसके बाद आप ये पढ़ो कि ब्रिटिश इंडिया में कब आए, राइट? वो तो पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि वो उल्टा जाने वाली बात हो जाएगी, है ना। तो उससे आपको कनेक्शन बनाने में डिफिकल्टी होगी। तो इसीलिए यूजुअली चैप्टर्स जो है वो टाइम के अकॉर्डिंग डिवाइड होता है ताकि आप कनेक्शंस बना सको। तो पहले जब ब्रिटिश ने ब्रिटिश इंडिया की हिस्ट्री लिखनी चालू की, मतलब जो ब्रिटिश से लोग आए थे इंडिया में और उन्होंने हिस्ट्री लिखनी चालू की, तो उन्होंने कैसे हिस्ट्री लिखनी चालू की, उन्होंने चैप्टर्स में डिवाइड किया जैसे मैंने आपको बताया, और उन्होंने हर एक चैप्टर जो है वो एक गवर्नर जनरल या फिर बाद में गवर्नर जनरल का टाइटल जो चेंज होके वाइसरॉय बन गया था उसके नाम पे वो चैप्टर रख दिया, है ना। तो जैसे पहला गवर्नर जनरल था आपका वॉरन हेस्टिंग्स और लास्ट गवर्नर जनरल था, लास्ट वाइसरॉय था सॉरी, माउंट बेटन। तो उन्होंने ऐसे जितने भी गवर्नर जनरल थे सब पे चैप्टर्स डिवाइड कर दिया और हर गवर्नर जनरल के नाम पे एक चैप्टर रख दिया। और फिर उन्होंने क्या किया कि वॉरन हेस्टिंग्स ने क्या क्या किया, वॉरन हेस्टिंग्स ने कौन से साल में कौन सा लॉ लागू किया, वॉरन हेस्टिंग्स ने आके कौन सी लड़ाई लड़ी, बस ये सब लिख दिया अलग अलग चैप्टर्स में उनकी पॉलिसीज के बारे में, उनके अलग अलग अचीवमेंट्स के बारे में, उन्होंने क्या क्या बदलाव लेकर आए, बस ये, ठीक है। और ये हर जो चैप्टर जो डिवाइड करने का सिलसिला है वो वहां से शुरू हुआ। और हर चैप्टर आपको एक स्टोरी, एक कथा बताता है और आपको प्रोग्रेस बताता है ना, कि वॉरन हेस्टिंग्स से लेके माउंट बेटन तक क्या स्टोरी रही और क्या अलग अलग प्रोग्रेस हुआ, कि हिस्ट्री कैसे आगे बढ़ रहा है ना। और ये स्टोरी में हम कुछ कुछ इवेंट सिलेक्ट करते हैं और कुछ कुछ इवेंट से कुछ कुछ डेट्स बन जाते हैं और फिर उनको वो साथ में लिखते हैं और हिस्ट्री की पूरी एक हिस्ट्री बन, मतलब वो पूरी पीरियड की एक हिस्ट्री बन जाती है, ठीक है। तो इससे सिलसिला शुरू हुआ चैप्टर्स में डिवाइड करने का, चैप्टर्स को स्टोरीज में वीव करने का, स्टोरीज में इवेंट्स खोज निकालने का और उस इवेंट्स को डेट्स के साथ एसोसिएट करने का। बट कौन सा डेट इम्पॉर्टेंट है या कौन सा डेट यू नो ज्यादा मायने रखता है, वो बदलता रहता है टाइम के साथ, क्योंकि जिस वे में हिस्ट्री लिखी जाती है वो भी बदल रहा है। फॉर एग्जाम्पल तरीका, मैं नहीं बोल रही हूँ कि हिस्ट्री बदल रहा है, मैं बोल रही हूँ कि हिस्ट्री लिखने का तरीका बदल रहा है। कि पहले के जो हिस्टोरियंस 100 साल पहले जो हिस्टोरियंस जिस तरीके से हिस्ट्री लिखते थे और आज जैसे हिस्ट्री लिखी जाती है वो सेम नहीं है। इनफैक्ट आप 20 साल पहले की भी हिस्ट्री बुक्स उठा के देख लो, वो हिस्ट्री बुक्स में और जिस तरीके से वो हिस्ट्री बुक्स लिखे गए हैं से लेके अभी के हिस्ट्री बुक्स, उनमें आपको रात दिन का अंतर मिलेगा। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता है अलग अलग खोज होती है, तो वो खोज ऐड होते जाती है ना। तो वो खोज जैसे जैसे ऐड होती है, जैसे जैसे लोगों को नए चीजों के बारे में पता चलता है, वैसे वैसे हिस्ट्री का जो इन्फॉर्मेशन है वो बढ़ता चला जाता है और वो और ज्यादा रिच होता चला जाता है और वो और ज्यादा ऐड होता चला जाता है। तो एक तो वो है, दूसरा ये है कि पहले जो हिस्ट्री है वो ज्यादातर जो है वो ब्रिटिश वाले लोगों ने लिखना शुरू किया था। इंडिया की जो हिस्ट्री है, मतलब इंडिया का क्या इतिहास रहा है, वो किन्होंने लिखना शुरू किया था, वो ब्रिटिश ने लिखना शुरू किया था। तो जब ब्रिटिश आए थे उन्होंने अपनी सहूलियत के लिए इंडिया को ज्यादा बेहतर तरीके से जानने के लिए, ताकि वो इंडिया को ज्यादा अच्छे से रूल कर पाए, इंडिया पे ज्यादा राज कर पाए, उन्होंने इंडिया के बारे में जानकारी जाननी शुरू की कि इंडिया का इतिहास कैसा रहा है। और जब उन्होंने इसके बारे में खोज करनी शुरू की उन्होंने उसके बारे में लिखना शुरू कर दिया। और उन्होंने फिर इंडिया की जो हिस्ट्री है उसको पीरियड्स में डिवाइड कर दिया। पीरियड्स मतलब पीरियडाइजेशन, जिसे हम कहते हैं कि पीरियडाइजेशन मतलब पीरियड्स में डिवाइड करना। पीरियड में डिवाइड करना मतलब ये से ये पीरियड में ये चल रहा है, ये से ये पीरियड में ये चल रहा है, और हर पीरियड को वो एक टाइटल दे देते हैं, है ना। तो पहला इंसान जिसने इंडिया की हिस्ट्री को पीरियड्स में डिवाइड किया, मतलब अलग अलग हिस्सों में डिवाइड किया ऑन द बेसिस ऑफ डेट्स, उस इंसान का नाम था जेम्स मिल। और जेम्स मिल ने एक 3 वॉल्यूम में, मतलब 3 अलग अलग हिस्सों में एक किताब लिखी थी, जिस किताब का नाम था हिस्ट्री ऑफ इंडिया। ये बंदा है जेम्स मिल और इसने एक किताब लिखी जिसका नाम था द हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ठीक है। और इसने अलग अलग पीरियड्स में इंडिया की हिस्ट्री को डिवाइड कर दिया। सपोज लेट्स से कि इंडिया की हिस्ट्री शुरू हुई 4.6 मिलियन ईयर्स अगो, ठीक है, उससे लेके सपोज
उस समय की, जब जेम्स मिल ने ये बुक लिखी थी तब सब उसने 1850 में ये बुक लिखी थी, तो इतना जो लंबा पीरियड है अरबों करबों सालों का, इसने इसको छोटे छोटे हिस्सों में डिवाइड कर दिया। इसने सपोज कहा कि 600 से लेके 700 तक एक पीरियड होगा, 800 से लेके 1500 तक एक पीरियड होगा, मैं एग्जांपल दे रही हूँ, 1500 से लेके 1850 तक एक पीरियड होगा, है ना। तो इसने ऐसे पीरियड्स में डिवाइड कर दिया और हर पीरियड को एक टाइटल दे दिया, एक नाम दे दिया। तो ऐसे इसने क्या किया, तीन पीरियड्स में इंडिया की हिस्ट्री को डिवाइड किया। पहले पीरियड को इसने कहा हिंदू, दूसरे पीरियड को उन्होंने कहा मुस्लिम, तीसरे पीरियड को उन्होंने कहा ब्रिटिश। हिंदू क्यों कहा, क्योंकि इसने देखा कि अराउंड स्टार्टिंग ऑफ द इंडियन सिविलाइजेशन, मतलब जब से इंडिया की इतिहास की शुरुआत हुई से हुई थी से लेके 600 साल तक इंडिया में जो राज कर रहे थे वो ज्यादातर हिंदू राजाए थे, ठीक है। तो इसने इसीलिए उस पीरियड का नाम हिंदू दे दिया, हिंदू पीरियड दे दिया। उसके बाद इसने देखा कि धीरे धीरे मुस्लिम्स बाहर से आना शुरू कर देते हैं और फिर दिल्ली सल्तनत, मुगल, इनकी शुरुआत होती है और ये सारे मुस्लिम राजा होते हैं, तो इसीलिए इसने उस पीरियड को नाम दे दिया मुस्लिम। और उसके बाद जैसे ब्रिटिश आते हैं 1600 या 1700 से, इसने उस पीरियड का नाम दे दिया ब्रिटिश इंडिया। तो ऐसे इन्होंने तीन पीरियड में इंडिया की हिस्ट्री या इतिहास को डिवाइड कर दिया। लेकिन मिल ने जो स्ट्रैटेजी अपनाई या जिस वे में पीरियडाइजेशन करा, क्या आपको लगता है कि वो सही है? क्या आपको लगता है कि जब हिंदू रूल कर रहे थे तो कोई और लोग इंडिया में रह ही नहीं रहे थे? क्या मुस्लिम लोग, क्या जैनिज्म, बुद्धिज्म, ये सारे लोग थे ही नहीं इंडिया में? तो क्या आपको लगता है कि जिस तरीके से मिल ने तीन अलग अलग भागों में, हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश में, इंडिया की हिस्ट्री को डिवाइड किया, क्या वो सही है या आपको लगता है कि इसमें कोई प्रॉब्लम है? क्योंकि मिल ने क्या बोला कि इंडिया के जो लोग हैं वो सब काफी बैकवर्ड, काफी पिछड़े हुए लोग हैं, उनमें बिल्कुल रिलीजियस क्षमता नहीं है, ठीक है, कोई रिलीजियस टॉलरेंस नहीं है, उनकी जो सोसाइटी है वो कास्ट में डिवाइडेड है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, दलित, अनटचेबल्स, शूद्र, सारे इतने अलग अलग कास्ट, जाति, वर्ण, उनमें काफी सारे पिछड़े हुए बारबैरिक प्रैक्टिसेस है, जैसे सती हो गया, चाइल्ड मैरिज हो गया, वहां के लोग अनएजुकेटेड है, इलिटरेट है। इसीलिए उसने बोला कि ब्रिटिशर्स की जरूरत है इंडिया में ताकि वो आए इंडिया में और इंडियंस को सिविलाइज कर सके, उनको जीने का तरीका सिखा सके, उनको सिविलाइज कर सके, उनको अच्छी तरीके का रहन सहन सिखा सके, राइट। और उससे पहले जो हिंदूज और मुस्लिम्स थे वो तो बिल्कुल ही डेस्पॉट्स थे, मतलब वो बिल्कुल ही अच्छे राजा नहीं थे, वो बिल्कुल ही मतलब यू नो अपने रॉब जमाने वाले और अपने हिसाब से अपने मतलब के लिए चीजें करने वाले राजा थे, जो बिल्कुल लोगों की नहीं सुनते थे और लोगों के हिसाब से चीजें नहीं करते थे, वो एक तरीके से ऑटोक्रेटिक थे, राइट, अपनी मन मर्जी के हिसाब से और अपने फायदे के हिसाब से राज करने वाले, जो लोगों को दबा के रखते थे। तो इसलिए ब्रिटिश रूल की बहुत जरूरत थी ताकि वो इंडियंस को सिविलाइज कर सके, रहन सहन का तरीका बता सके और उनको यू नो एक तरीके से आजादी भी दे सके। तो इसे हम कहते हैं सिविलाइजिंग मिशन, मतलब कि ब्रिटिश इंडिया में आए ही थे, उनका मिशन ही ये था कि वो इंडियंस को एक बेहतर जिंदगी दे सके, ये मिल का मानना था और मिल ने ये लिखा, है ना। इसीलिए उसने कहा ये पीरियडाइजेशन भी बहुत जरूरी है, क्योंकि ब्रिटिश वाला जो पीरियड है वो है पीरियड ऑफ एनलाइटनमेंट, वो है पीरियड ऑफ हैप्पीनेस, वो है पीरियड ऑफ जहां सारी बेहतरीन चीजें हो रही है, और उससे पहले वाले जो हिंदू और मुस्लिम वाले पीरियड थे वो है पीरियड ऑफ डार्कनेस, वहां पे जो भी हो रहा था वो सब सब इंडिया के लिए गलत हो रहा था, सिर्फ अंधेरा छाया हुआ था, इंडियन सोसाइटी में कोई प्रोग्रेस नहीं थी, कोई बढ़ोतरी नहीं थी, ठीक है। और जो ब्रिटिश रूल था वो जरूरी था ताकि वो इंडिया के लोगों को इस डार्कनेस से निकाल सके और उनको खुश रख सके, उनको एनलाइटनमेंट दे सके और उनको सिविलाइज कर सके। तो क्या आपको लगता है कि ये सोचने वाला तरीका सही है? क्योंकि आप ये सोचो मिल था कहां से, मिल था तो ब्रिटेन से, तो आपको लगता है कि वो ब्रिटेन के बारे में बुरा बोलेगा और इंडिया के बारे में अच्छा लिखेगा? वो तो चाहेगा ही कि वो कुछ ना कुछ स्ट्रैटेजी बनाए ताकि वो जो ब्रिटिश है जो बाहर से आई है और उन्होंने आके इंडिया पे कब्जा कर लिया, कोई जस्टिफाई तो करना पड़ेगा ना, रीजन तो देना पड़ेगा, तो उन्होंने ये रीजन, ये प्लान, ये स्ट्रैटेजी बना ली कि रीजन ये है क्योंकि इंडिया को तो भाई कुछ करना नहीं आता, इंडियंस को रूल करना नहीं आता, इसीलिए ब्रिटिश की जरूरत है ताकि ब्रिटिश उन्हें सिखा सके कि रूल कैसे करना। तो ये था मिल का पीरियडाइजेशन, जैसे मिल ने अलग अलग हिस्सों में इंडिया की हिस्ट्री को बांटा था
अलग अलग पीरियड्स में अलग अलग हिस्सों में, और उसको टाइटल दे दिया था हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश। अब अभी के टाइम पे हम इंडिया के कुक को कौन से तीन हिस्सों में या कौन से तीन पीरियड्स में बांटते हैं? पहला पीरियड है एंशियंट पीरियड, ठीक है, एंशियंट मतलब पौराणिक पीरियड। दूसरा है मेडिवियल मतलब माध्यमिक पीरियड, एंड तीसरा है मॉडर्न या फिर कोलोनियल पीरियड। अब कुछ हिस्टोरियंस इसे कहते हैं या कुछ लोग जो हिस्ट्री लिखते हैं वो इसे कहते हैं मॉडर्न पीरियड। मॉडर्न मतलब जब सब कुछ बढ़िया हो रहा है, बढ़ोतरी हो रही है, सब बढ़िया, मॉडर्न, हाँ मॉडर्न सोसाइटी। कुछ लोग इसे कहते हैं कोलोनियल, ठीक है। तो मॉडर्न क्यों कहा जाता है? क्योंकि कहते हैं कि इस समय पे साइंस में, टेक्नोलॉजी में, रीजन में, लॉजिक में, लिबर्टी, डेमोक्रेसी, इक्वालिटी, इन सब जो ये आइडियाज है ना, जो नए नए आइडियाज है रिलेटेड टू पॉलिटिक्स, दैट इज यू नो लिबर्टी होनी चाहिए, लोगों को फ्रीडम मिलना चाहिए, लोगों में इक्वालिटी होनी चाहिए, डेमोक्रेसी होनी चाहिए, लोगों को खुद को अपने लीडर्स, जैसे इंडिया एक डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी मतलब लोगों को खुद को अपने लीडर्स इलेक्ट करने चाहिए, ये सब तो पॉलिटिक्स से रिलेटेड आइडिया, और यू नो इकोनॉमी से रिलेटेड, मार्केट की डेवलपमेंट हो रही है, टेक्नोलॉजी आ रहा है, इंडस्ट्रीज आ रहे हैं, साइंस आ रहा है, तो ये सब सब इस पीरियड में होता है, इसीलिए इस पीरियड को मॉडर्न पीरियड बोलते हैं, है ना। और ये सारे पीरियड इससे पहली वाली दो सोसाइटीज मतलब मेडिवल और एंशियंट सोसाइटी में नहीं थी, इसीलिए मॉडर्न पीरियड इतना अलग है, ठीक है। लेकिन अब कुछ हिस्टोरियंस या मुझे भी ऐसा लगता है, आप ये सोच के देखिए कि क्या ये पीरियडाइजेशन करना इंडिया के लिए सही है, क्योंकि मॉडर्न पीरियड लगभग शुरू होता है ब्रिटिश के आने से। तो क्या आपको लगता है कि तब इंडिया मॉडर्न बन रहा था? क्योंकि ये जो पीरियडाइजेशन है ये वेस्ट में किया गया, वेस्ट मतलब यूरोप और अमेरिका में। तो वेस्ट जब हम कहते हैं हमारा मतलब होता है यूरोप और अमेरिका, और ईस्ट जब हम कहते हैं हमारा मतलब होता है यूजुअली इंडिया और अफ्रीका और मिडिल ईस्ट और ये सारी जो कंट्रीज है, ठीक है। तो ये जो आइडिया है ये बोरो किया गया, मतलब ये जो आइडिया है इसका उत्पन्न, मतलब ये जो पीरियडाइजेशन है इसका उत्पन्न, इसकी ये जो पीरियडाइजेशन ये किया था वेस्ट में, वेस्ट के हिस्टोरियंस ने, वेस्ट के इतिहासकार ने, और हमने ये एज इट इज उनसे बोरो कर लिया। तो क्या आपको लगता है कि ये पीरियडाइजेशन इंडिया पे भी उसी तरीके से लागू होता है, एंशियंट मेडिवल और मॉडर्न वाला? क्या इंडिया की भी सोसाइटी 1700 सदी में मॉडर्न थी? क्या वो उसी तरीके से मॉडर्न थी जैसे वेस्ट की सोसाइटी थी, जैसे यूरोप या अमेरिका की सोसाइटी थी? सोचिए। तो इसीलिए कुछ हिस्टोरियंस को प्रॉब्लम होने लगी, क्योंकि उन्होंने तो सोचा कि नहीं, इंडिया की सोसाइटी तो इतनी मॉडर्न थी ही नहीं। इनफैक्ट जब ब्रिटिश आए उसके वजह से, उसके बाद से इंडिया जितने जितना इंडिया के पास पैसा था, जितना इंडिया का सोना था, जितना इंडिया रिच था, इंडिया गरीब होता चला गया। तो क्या हम एक्चुअली प्रोग्रेस कर रहे थे, क्या हम एक्चुअली मॉडर्न हो रहे थे, या हम पीछे जा रहे थे, ये डिबेट शुरू हो गई। तो इसीलिए कुछ हिस्टोरियंस ने एक नया टाइटल दिया और उन्होंने इस पीरियड को कोलोनियल बोलना शुरू कर दिया। अब आप मुझसे पूछोगे कि मैम कोलोनियल का क्या मतलब होता है? कोलोनियल मतलब कॉलोनाइज करना, कॉलोनी बना लेना, मतलब कि बाहर से कोई एक पावर आता है, हमारे केस में ब्रिटिश, और वो एक जगह पे कब्जा कर लेते हैं और उसको अपनी कॉलोनी बना लेते हैं और उस पर राज करना शुरू करता है। तो इंडिया इज द कॉलोनी एंड द कॉलोनियल पावर इज ब्रिटेन, ब्रिटिश वाले लोग, ठीक है, जो आके इंडिया पे राज करना शुरू कर देते हैं। तो इंडिया ब्रिटिश वाले आए, उन्होंने इंडिया पे राज करना शुरू किया और इंडियंस को अपना सब्जेक्ट बना लिया, मतलब खुद को रूलर बना लिया और उनको दबाव में रख के उनको अपना सब्जेक्ट बना लिया, ताकि वो अपने मुनाफे के लिए, अपने एडवांटेज के लिए इंडिया की जो सोसाइटी और इंडिया के जो लोगों हैं उनको यूज कर सके, ताकि ब्रिटेन का मुनाफा हो। और उन्होंने ये अलग अलग तरीकों से किया, ठीक है। पहले तो वो ट्रेड के मामले से आए थे, ठीक है, हम सबको पता है कि इंडिया ईस्ट इंडिया कंपनी के तौर पे आई थी और उनका मकसद असली यही था कि वो ट्रेड कर सके। लेकिन धीरे धीरे ट्रेड करते करते उन्होंने उनपे राज भी करना शुरू कर दिया, वो पॉलिटिक्स में भी घुसते चले गए, उन्होंने उनपे पूरा राज इस्तेमाल कर लिया और उन्होंने पूरी सोसाइटी पे अपना दबाव जमा लिया और इंडिया में अपनी कॉलोनी बिठा ली। उन्होंने लोगों से कलेक्ट करना या रेवेन्यू कलेक्ट करना या फिर टैक्स कलेक्ट करना शुरू कर दिया, ताकि वो अपने जितने भी खर्चे हैं उनको मीट कर सके। वो इंडिया से जो गुड्स है, जो अलग अलग गुड्स है, जैसे कॉटन हो गया, इंडिगो हो गया, चाय हो गया, स्पाइसेस हो गया, मसाले हो गए, सब सस्ते में खरीदते थे और जाके ब्रिटेन में बेचते थे महंगे दाम में, और उनको भरपूर प्रॉफिट होता था। और इस वजह से वो इंडियन फार्मर्स और जो पेजेंट्स है उनको फोर्स करते थे कि वो ऐसे क्रॉप्स उगाए जो उनको उगाने का मन नहीं करता, जैसे इंडिगो।
इंडिगो के उगाने से जो जमीन है फार्मर्स की, उनकी जो उपज है वो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम लगातार इंडिगो उगाने से उनकी जो उपज है, उनकी जो जमीन की जो फर्टिलिटी है, जो उनकी जमीन की क्वालिटी है वो खराब होती चली जाती है ना। लेकिन क्योंकि इंडिगो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था और इंडिगो उन्हें बहुत ज्यादा मुनाफा देता था ब्रिटेन के मार्केट में, इसीलिए उन्होंने इंडियंस को फोर्स किया कि नहीं तुम इंडिगो उगाओ, और वो उनसे जोर जबरदस्ती वो इंडिगो कम दाम में ले देते और फिर जाके ब्रिटेन के मार्केट में बेच देते और भरपूर मुनाफा कमाते थे। और उन्हें साथ ही साथ कई सारे चेंजेस ले आए इंडियन सोसाइटी में, नए लॉज, नए रहन सहन के तरीके, आर्किटेक्चर बदल गया, जैसे चीजें बनती है, जैसे बिल्डिंग्स बनती है, तो अलग अलग वे में उन्होंने अलग अलग लोगों के लाइफ को इम्पैक्ट किया। तो ब्रिटिश रूल का जो इम्पैक्ट था, जो असर था, वो डिफरेंट सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी, मतलब कि जो रिच, पुअर, पेजेंट्स, विमेन, तो ये डिफरेंट जो लोग है सेक्शन ऑफ द सोसाइटी में, उसमें जो ब्रिटिश का जो 250 साल का रूल था उसका जो असर था इन अलग अलग सेक्शन ऑफ द सोसाइटी में, इन अलग अलग ग्रुप्स ऑफ द सोसाइटी में, जो लोग इंडस्ट्रीज ओन करते हैं, जो लोग ट्रेड करते हैं, उन पे डिफरेंट था, है ना। सब पे ब्रिटिश सोसाइटी का असर सेम नहीं था, इसीलिए आप देखोगे आपकी बुक का नाम है आवर पास्ट और आवर पास्ट नहीं है, क्योंकि सबका जो पास्ट है वो अलग है ना। कोई एक तरीके से आप नहीं बोल सकते कि इंडिया में सारे जो अलग अलग किस्से होते हैं, अलग अलग जो लोग हैं सोसाइटी के, उन सबका जो पास्ट है, उन सबकी जो हिस्ट्री है वो एक तरीके की है। नहीं, हिस्ट्री में बहुत रिचनेस होती है, हिस्ट्री में बहुत डेप्थ होती है, हर वे में हर चीज, इवेंट एक ही हो रहा हो, चाहे वो इवेंट एक ही हो, वो इवेंट एक ही है ब्रिटिश रूल, ब्रिटिश की कॉलोनी सेटअप होना, पर उसका जो असर है, उसका जो इम्पैक्ट है वो डिफरेंट लोगों पे, डिफरेंट सेक्शन ऑफ द सोसाइटी पे, अमीर लोगों पे, गरीब लोगों पे, इंडस्ट्रियलिस्ट पे, जो जो उनके लिए काम करते हैं, वर्कर्स पे, फार्मर्स पे, लैंड ओनर्स पे, सब पे अलग अलग तरीके से होगा, और हमें अलग अलग लेंस से, अलग अलग तरीकों से इन इम्पैक्ट को, इन असर को पढ़ना पड़ेगा। इसीलिए हम आवर पास्ट कहते हैं, क्योंकि कोई एक पास्ट नहीं है, पास्ट अलग अलग तरीके का है अलग अलग लोगों के लिए, है ना। अब हमने ये तो पढ़ लिया कि डेट्स क्यों इंपॉर्टेंट है, और यू नो डेट्स की अहमियत क्या है हिस्ट्री में, और हिस्ट्री सिर्फ डेट्स के बारे में नहीं है बल्कि हिस्ट्री प्रोसेसेस के बारे में और इवेंट्स के बारे में जो इन डेट्स को इंपॉर्टेंट बनाते हैं, राइट। और हमने ये भी पढ़ लिया कि किस अलग अलग पीरियड में इंडियन सोसाइटी को डिवाइड किया गया था, जेम्स मिल ने कैसे हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश में इंडियन सोसाइटी को डिवाइड किया था, और वैसे ही जो अभी के जो रीसेंट टाइम ऑफ पीरियडाइजेशन है, जिस पीरियड में, वो एंशियंट, मेडिवियल और मॉडर्न, पौराणिक, माध्यमिक और मॉडर्न में जिसे डिवाइड किया गया है, वो डिवीजन क्या है, और दोनों जो पीरियडाइजेशन है, मिल का पीरियडाइजेशन और करंट पीरियडाइजेशन, दोनों में क्या प्रॉब्लम्स है, क्या वो पीरियडाइजेशन करने का, क्या ये तरीका ऑफ डिवाइडिंग इंडियन हिस्ट्री, इंडिया के इतिहास को इस तरीके से डिवाइड करना, क्या ये सही है या गलत। तो अभी तक हमने ये सारी चीजें पढ़ी, राइट। अब हम ये पढ़ते हैं हाउ, है ना। हमने पढ़ा वेन, वेन मतलब कब, डेट, राइट। अब हम पढ़ते हैं हाउ, कि हमें पता कैसे लगता है इन सब हिस्ट्रीज के बारे में, हमें पता कैसे लगता है कि 1857 में रिबेलियन हुआ था, हम ये भी तो कह सकते हैं कि 1858 में या 1859 में हुआ था, हम ये भी तो कह सकते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया में 1600 में नहीं और 1500 में आई थी, तो हम ये कैसे प्रमाण कर सकते हैं और कैसे बता सकते हैं कि इस डेट पे ये इवेंट हुआ था या ये इवेंट हिस्ट्री में हुआ था। तो उसके लिए हमारे पास अलग अलग सोर्सेज हैं, अलग अलग सोर्सेज हैं जिनको पढ़ के हिस्टोरियंस को, जो लोग इतिहासकार हैं उनको वो सारी चीजें पढ़ के ये पता लगता है कि हिस्ट्री थी कैसी, वो पढ़ के एक इतिहास लिखते हैं, एक इतिहास के बारे में लिखते हैं, एक जगह के इतिहास के बारे में लिखते हैं। तो ये अलग अलग सोर्सेस क्या है, तो पहले तरह के सोर्सेस है जिससे हमें कुछ चीजों के बारे में पता चलता है, जिससे हमें हिस्ट्री के बारे में पता चल सकता है, जिससे हमें उस वक्त में सोसाइटी, इकोनॉमी, है ना, मार्केट, कल्चर, लोग कैसे रहते थे, लोगों का रहन सहन क्या था, लोग क्या कर रहे थे, वो अलग अलग सोर्सेज और रिकॉर्ड्स पढ़ के पता लगता है। तो पहले काइंड ऑफ सोर्सेज एडमिनिस्ट्रेटिव रिकॉर्ड, प्रशासन को चलाने के लिए जो रिकॉर्ड्स की जरूरत होती है, तो वो होते हैं ऑफिशियल रिकॉर्ड ऑफ ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन, कोई भी प्रशासन चल रहा है उनके अपने ऑफिशियल रिकॉर्ड्स होंगे। दूसरा मेमोज, नोटिंग्स, रिपोर्ट्स,
तो जो भी ब्रिटिश पॉलिसी बनाती थी, वो जो भी अग्रीमेंट्स करती थी अलग अलग राजाओं के साथ, वो जो भी वॉर्स लड़ती थी, उन वॉर के बाद जो समझौता साइन होता था, है ना, जो अलग अलग नोट्स लिखते थे वो, सपोज कोई ब्रिटिश है वो ट्रैवल कर रहा है इंडिया पे, वो कुछ नोट्स लिख रहा है, या फिर यू नो ब्रिटिशर्स आप देखते हैं कि कई सारे ब्रिटिशर्स जहांगीर के कोर्ट में जाते थे, या अकबर के कोर्ट में, शाहजहां के कोर्ट में जाते थे, या औरंगजेब के कोर्ट में जाते थे, तो कुछ नोट्स बनाते थे। तो इस तरीके से अलग अलग नोट्स, मेमोज, रिपोर्ट्स, ऑफिशियल रिकॉर्ड्स जो लिखे गए हैं अबाउट वो जो भी डिसीजन लेते थे, जो भी समझौता साइन करते थे, जो भी लॉ बनाते थे, जो भी पॉलिसी बनाते थे, उन सब का ऑफिशियल रिकॉर्ड है, वो लिखित रूप में है। तो हिस्टोरियंस उनको पढ़ते हैं और उसके बेसिस पे कुछ इंफॉर्मेशन लिखते हैं। तो आज लिखित रूप में ये लिखा गया कि वॉरन हेस्टिंग्स जो पहले गवर्नर जनरल थे, उन्होंने इस सदी में ये पास किया। लॉर्ड कॉर्नवालिस जो गवर्नर जनरल थे, उन्होंने इंडिया की पुलिस सिस्टम में इस साल में ये चेंजेस किए। तो ये सब लिखित रूप में है, तो हमें इसके थ्रू पता चलता है। लेटर्स, ब्रिटिश आपस में एक दूसरे से, इंडिया में भी और इंडिया और ब्रिटेन के भी काफी लेटर्स एक्सचेंज होते थे, और ये लेटर्स इतने सालों में प्रिजर्व किए गए हैं। काफी और डॉक्यूमेंट्स, फिर इन सब डॉक्यूमेंट्स को कहाँ प्रिजर्व किया जाता था, तो रिकॉर्ड रूम्स होते थे, है ना। आप आज भी जाओगे, आप आज भी मूवीज में देखते होंगे कि जो भी पुलिस थाना दिखाते हैं, जो भी कोर्ट्स दिखाते हैं, हर एक जगह का, स्कूल्स में भी, हर जगह पे उनका खुद का एक रूम होता है जहाँ पे वो अपने सारे रिकॉर्ड रखते हैं। वैसे ही हर इंपॉर्टेंट ऑफिस में एक रिकॉर्ड होता था। कमिश्नर का ऑफिस ले लो, कलेक्टर जो टैक्स कलेक्टर है उसका ऑफिस ले लो, जो विलेज का तहसीलदार है उसका ऑफिस ले लो, सेक्रेटेरिएट का, कोर्ट का ऑफिस ले लो, हर जगह पे उनकी ऑफिस होती थी और उन सारे ऑफिस में रिकॉर्ड रखे जाते थे, ठीक है। और 19वीं सेंचुरी से क्या होना शुरू हुआ कि ब्रिटिश ने ये रिकॉर्ड को कॉपी करवाना शुरू कर दिया और लिखित रूप में इनके कॉपीज बनवाने शुरू कर दिए, और ये काफी नीटली और अच्छे तरीके से कैलीग्राफिस्ट के, कैलीग्राफी जो लिखने का स्टाइल है, तो कैलीग्राफिस्ट आर पीपल जो ट्रेन किए जाते हैं ना अच्छे से लिखने में, तो उनको वो हायर करते थे और बोलते थे इन कॉपीज को लिखो और इनकी, मतलब ये जो रिकॉर्ड है इनकी कॉपी बनाओ लिख लिख कर। फिर उसके बाद 19 सेंचुरी में थोड़े समय के बाद ही प्रिंटिंग बहुत तेजी से बढ़ गया, तो उन्होंने बोला कि लिखने में तो काफी समय बर्बाद हो रहा है, तो उन्होंने उनकी कॉपीज प्रिंट करनी शुरू कर दी। तो इसीलिए ना ही हमारे पास ओरिजिनल रिकॉर्ड्स है, बट इनकी मल्टीपल कॉपीज वगैरह भी है, जिसके वजह से इनकी हिस्ट्री प्रिजर्व की भी है। सो ये हो गए एडमिनिस्ट्रेटिव रिकॉर्ड, प्रशासन से रिलेटेड जितने भी ऑफिशियल रिकॉर्ड है जो एज सोर्सेज हमें इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, जिससे हमें इंपॉर्टेंट इवेंट्स इन हिस्ट्री के बारे में पता चलता है, इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में पता चलता है, जिससे हम एक पीरियड की हिस्ट्री बना सकते हैं और उससे रिलेटेड स्टोरीज लिख सकते हैं, ठीक है। ये हो गया ये सर्वे, काफी सारे सर्वेज होते थे, ठीक है, और ये सर्वे ब्रिटिश ने करना चालू किया ताकि ये इंडिया को बेटर जान सके। सपोज अब उन्हें ये जानना है कि उन्हें एक क्रॉप ज्यादा चाहिए, जैसे मैंने आपको इंडिगो का एग्जाम्पल दिया था, तो अब उन्होंने क्या किया, सर्वे करना चालू कर दिया, इंडिया का सर्वे किया और देखा कि कौन से जगह पे उपज अच्छी है, सॉइल अच्छी है, कहाँ की ज्योग्राफी अच्छी है, कहाँ पे ज्यादा वर्षा पड़ रही है, कहाँ का लैंड अच्छा है, कहाँ का यू नो पशु जानवर ये सारी चीजें अच्छी है ना, कहाँ का क्रॉपिंग पैटर्न कैसा है, ताकि फिर वो उस जगह पे जा सके और वहां के फार्मर्स को फोर्स कर सके और जल्दी से जल्दी जितना ज्यादा हो सके वो उपज इकट्ठा कर सके, है ना। तो ऐसे ही उन्होंने अलग अलग जगह की सर्वे करनी चालू कर दी ताकि वो इंडिया की ज्योग्राफी को, है ना, इंडिया की ज्योग्राफी को और इंडिया को बेहतर समझ पाए, ताकि वो जितना हो सके ज्यादा से ज्यादा यू नो इंडिया से चूज पाए और ले पाए, तो सर्वेस करने लग गए। फिर सेंसस, सेंसस एक तरीके का सर्वे होता है, हर 10 साल में एक बार कोई गवर्नमेंट ऑफिसर आएगा, आपसे पूछेगा आपके घर में कितने लोग हैं, कौन क्या करता है, कितने महिलाएं हैं, तो उसे सेंसस कहते हैं, जो बेसिकली पॉपुलेशन जनगण करता है कि कितने लोग हैं, और फिर वो पॉपुलेशन के हिसाब से बताता है कि कितने लोगों के पास कितना पैसा है, कितने लोगों के पास कितना कम पैसा है, कितनी महिलाएं हैं, कितने पुरुष है, कितने पुरुष काम कर रहे हैं, कितने पुरुषों के पास काम नहीं है। तो जस्ट ये सेंसस के थ्रू पॉपुलेशन जनगण की जो ये काउंटिंग होती है और जिससे इंफॉर्मेशन लगाते हैं, उससे आप लोगों के जात पात, ऑक्यूपेशन, वो क्या काम करते हैं, वो किस जेंडर के हैं, मेल फीमेल, सब बता सकते हैं। तो ये सेंसस का सिलसिला भी, ये सेंसस सर्वे का सिलसिला भी इंडिया में शुरू किया था ब्रिटिश ने, और 1871 में ये सिलसिला शुरू हुआ था। इसके अलावा अदर सर्वेज होते हैं, आर्कियोलॉजिकल सर्वेज जो इतिहास से रिलेटेड होता है, बोटैनिकल
जो प्लांट से रिलेटेड थे, जूलॉजिकल जो एनिमल से रिलेटेड थे, फॉरेस्ट सर्विस बहुत जरूरी थे, राइट। आपने अक्सर पढ़ा होगा कि ब्रिटिश के आने के बाद इंडिया में जो फॉरेस्ट लैंड है वो कितना कम हो गया। क्यों? क्योंकि ब्रिटिश को वुड चाहिए होता था, टिम्बर चाहिए होता था। टिम्बर कहाँ से मिलता है? फॉरेस्ट की ट्रीज से। तो उन्होंने धर धर फॉरेस्ट को काटने लग गए दो कारणों के वजह से। वन, ताकि उन्हें टिम्बर मिल सके जिससे वो रेलवे ट्रैक्स बना सके। दूसरा, ताकि वो ज्यादा लैंड खाली कर सके, ताकि ज्यादा लैंड एग्रीकल्चर के लिए मिल सके, ताकि वो प्रोड्यूस ले सॉरी ताकि वो प्रोड्यूस ले और वो प्रोड्यूस को जाके वो ब्रिटिश मार्केट में भेजे और उनको बढ़िया पैसा मिले। तो ये सब उनको कैसे पता चला? जब उन्होंने सर्वे किया, तो उन्होंने हर सर्वे का एक लिखित रिकॉर्ड रखा और वो रिकॉर्ड आज तक है, जिससे पढ़ के हमें उस समय की सोसाइटी के बारे में पता चलता है। और क्या सोर्सेज है इसके अलावा? भी काफी सारे सोर्सेज है। ये तो सब ऑफिशियल सोर्सेज है गवर्नमेंट की तरफ से। इसके अलावा भी काफी और सोर्सेज। यूजुअली गवर्नमेंट सोर्सेज क्या होते हैं? वो आपको सारा इन्फॉर्मेशन नहीं देते। क्यों? क्योंकि वो आपको वही इन्फॉर्मेशन देंगे जो वो आपको देना चाहेंगे, है ना। तो हमें और बाकी अलग अलग सोर्सेज की तरफ मुड़ना पड़ता है, देखना पड़ता है, ताकि हम बाकी चीजों के बारे में बेहतर वे में जान सके। तो लोग जो डायरीज लिखते थे वो है, फिर जो पीपल जो लोग ट्रैवल करते थे, जो लोग यात्रा पे जाते थे, पिलग्रिमेज पे, जैसे कि पिलग्रिम करने लोगों को धर्म यात्रा पे या फिर नॉर्मल ट्रैवल करते थे, वो भी रिकॉर्ड रखते थे। लोग अपनी आत्मकथा ऑटोबायोग्राफीज लिखते थे, काफी इंपॉर्टेंट लोगों की, जैसे महात्मा गांधी की ऑटोबायोग्राफी है, नेहरू की ऑटोबायोग्राफी। अगर आप वो भी पढ़ोगे तो आपको काफी हद तक उस समय की सोसाइटी, लोगों के बारे में, इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में पता चलेगा। फिर लोकल बाजार्स में भी उस समय, जैसे अभी कुछ इंपॉर्टेंट बुकलेट्स होते हैं, उस समय भी कुछ इंपॉर्टेंट थे। न्यूज़पेपर्स आने शुरू हो गए थे, गांधी का अपना लोक न्यूज़पेपर था, तिलक का अपना न्यूज़पेपर था, और न्यूज़पेपर यूजुअली आइडियाज फैलाने के लिए काम आते थे, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन या न्यूज के लिए काम आते थे, या फिर लोग अपनी फीलिंग्स भी एक्सप्रेस करते थे कभी कभार। फिर नॉवेल्स लिखे जाते थे, लोग पोएम्स लिखते थे। तो ये सारे और भी सोर्सेज हैं जिसको पढ़ के आपको काफी हद तक उस समय की इतिहास, उस समय की सोसाइटी, उस समय की इकोनॉमी के बारे में, और उस समय क्या था और उस समय से लेके अभी तक सोसाइटी में क्या चेंजेस आए हैं उसके बारे में पता चलता है, जिससे हम एक पर्टिकुलर समय का इतिहास रख सके, लिख सके। ठीक है, तो दिस इज द सोर्सेज, दिस इज द हाउ, लाइक हाउ डू वी नो थ्रू सोर्सेज, राइट। नाउ ये सोर्सेज यूजुअली आप क्या देखेंगे कि ये सोर्सेज, आप सोर्स तभी, एक चीज सोर्स तभी बनती है जब वो लिखित प्रमाण है ना। ये सारे लिखित सोर्सेज है। तो ये जो लिखित सोर्सेज है, अब आप लिख तभी सकते हो जब आप लिटरेट हो, जब आपको पढ़ने लिखने की समझ है। अगर आप लिटरेट हो ही नहीं, आप अनएजुकेटेड हो, आप इलिटरेट हो, आपको पढ़ना लिखना आता ही नहीं है, तो आप कैसे लिखोगे, है ना। आप लिख ही नहीं पा रहे हो अपने लाइफ के बारे में, आप लिख ही नहीं पा रहे हो कि आप कैसा फील कर रहे हो। तो ऐसे बहुत सारे लोग थे जिनकी हिस्ट्री छूट गई थी पीछे, जैसे ट्राइबल लोग, आदिवासी लोग, उनको लिखना पढ़ना नहीं आता था, तो उनके लाइफ के बारे में हमें ज्यादा पता नहीं है। पेजेंट्स, फार्मर्स, विमेन, वर्कर्स, पुअर पीपल, ये सारे लोग, जो लोग इलिटरेट थे, जिनको इतने पढ़ने लिखने की समझ नहीं थी, उनकी लाइफ के बारे में जानना, उनकी लाइफ में क्या इंपॉर्टेंट चीजें हो रही है उनकी हिस्ट्री में जानना, ये काफी हद तक बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो गया था। और अभी भी लोग और हिस्टोरियंस नए नए तरीके निकाल रहे हैं, जिससे वो ये कॉमन लोगों की जो लाइफ है, जो पिछड़े हुए लोग हैं, जो इलिटरेट लोग हैं, वो उनके बारे में भी लिख सके, क्योंकि उनका भी अपना एक इतिहास है। और मैंने आपको बताया था आवर पास्ट, राइट, उनका इतिहास जो ये बाकी सब लोग हैं उनसे अलग होगा, है ना। क्योंकि जिस तरीके से ट्राइबल लोगों पे, आदिवासियों पे ब्रिटिश रूल का असर पड़ा, वो बहुत अलग था जैसे विमेन पे पड़ा, जैसे महिलाओं पे पड़ा, है ना। तो इसीलिए जब, क्योंकि हमारे पास इतने सोर्सेज नहीं है, इतने रिकॉर्ड्स नहीं है जिनसे हम इनके बारे में ज्यादा जान सकते हैं, तो एक तरीके से इनका जो इतिहास है वो इतने डिटेल में लिखा नहीं गया है। लेकिन अभी जो हिस्टोरियंस है, जो इतिहासकार है, वो कॉन्स्टेंटली कोशिश कर रहे हैं कि वो कुछ करके इनकी जो हिस्ट्री है इनको लिख सके, कुछ सोर्सेज इकट्ठा कर सके, ताकि वो उन सोर्सेज को पढ़ के इनकी भी हिस्ट्री लिख सके और इनको भी इंडिया के इतिहास से जोड़ सके। तो ये था आपका फर्स्ट चैप्टर बच्चों। और आज के फर्स्ट चैप्टर में जैसे कि आप देखोगे कि हमने क्या क्या टॉपिक्स कवर किए। हमने सबसे पहले पढ़ाई की कि डेट्स, है ना, वेन के बारे में हमने पढ़ाई की कि डेट्स
क्यों, कब क्या इंपॉर्टेंट हुआ, डेट्स कब इंपॉर्टेंट बनता है, जब हम उनको एक इवेंट के साथ जोड़ देते हैं और उस इवेंट ऐसे इवेंट्स को जोड़ के एक बड़ी हिस्ट्री बनती है और उस हिस्ट्री को हम अलग अलग पीरियड्स में डिवाइड करते हैं। और पहले इंसान जिसने उस पीरियडाइजेशन को किया था उसका नाम था जेम्स मिल, जिसने द हिस्ट्री ऑफ इंडिया लिखा था 3 वॉल्यूम्स में, और उन्होंने हिस्ट्री को 3 पीरियड्स में डिवाइड किया था, हिंदू मुस्लिम, मुसलमान हिंदू और ब्रिटिश, ठीक है। लेकिन उनका मकसद क्या था, क्यों, क्योंकि वो एक तरीके से दिखाना चाहते कि इंडिया इंडियंस जो थे वो पिछड़े हुए लोग थे और ब्रिटिश से पहले जो भी इंडिया पे राज कर रहे थे या रूल कर रहे थे, दैट इज हिंदू और मुस्लिम राजा, उनको बिल्कुल समझ नहीं थी, वो बिल्कुल ही यू नो एरिस्टोक्रेट्स थे, डिस्पॉट्स थे, बिल्कुल ही खुकार राजा थे जिन्होंने इंडियंस के लिए कुछ अच्छा नहीं किया, और ब्रिटिशर्स का होना जरूरी था ताकि वो इंडियंस को सिविलाइज कर सके, ठीक है। उसके बाद अभी जो रीसेंट पीरियडाइजेशन है वो है एंशियंट मेडिवियल और मॉडर्न, है ना। और मॉडर्न जो है वो जो ये आइडिया ऑफ मॉडर्न है ना, और जो पीरियडाइजेशन है वो हमने वेस्ट से लिया, मतलब यूरोप और अमेरिका से लिया, राइट। तो इसीलिए कुछ हिस्टोरियंस ने आपत्ति जताई क्योंकि उन्होंने बोला कि इंडिया में जो पीरियड वेस्ट वाले बोलते हैं कि उनके लिए मॉडर्न था, इंडिया में वो पीरियड मॉडर्न नहीं था क्योंकि अभी भी इंडिया डेवलप हो रहा था, और इसीलिए वो एक नया पीरियड यूज करते हैं, नया टर्म यूज करते हैं जिसे कहते हैं वो कॉलोनियल। कॉलोनियल मतलब कि एक नई कंट्री आई, उन्होंने अपनी कॉलोनी बिठाई, अपना राज जमाया और उस कंट्री को अपनी कॉलोनी बना ली, दैट इज ब्रिटिशर्स इंडिया में आए और उन्होंने इंडिया को अपनी कॉलोनी बना ली और इंडिया को लोगों को अपने नीचे रख के उनको रूल करना शुरू कर दिया। तो एक नया पीरियड आया, दैट इज नोन एज कॉलोनियल पीरियड, ठीक है। तो दिस इज पीरियडाइजेशन। उसके बाद हमने पढ़ा अबाउट व्हाट, है ना, कि हमें पता कैसे चलता है कि ये पीरियड्स इंपॉर्टेंट है या इवेंट्स इंपॉर्टेंट है, हमें ये अलग अलग सोर्सेस से पता चलता है। पहला इंपॉर्टेंट सोर्स इज द एडमिनिस्ट्रेटिव सोर्स, दैट इज ऑफिशियल रिकॉर्ड, प्रशासन, सर्वेस जो होते थे अलग अलग, सेंसस, और तीसरे तरीके का जो लोग लिखते थे, है ना, जैसे डायरीज हो गए, ट्रैवलर्स जो लोग ट्रैवल करते थे उनका अकाउंट हो गया, आत्मकथा हो गई, न्यूज़पेपर्स हो गए, और ये सारी सोर्स। बट जब भी हम ये सब हिस्ट्री लिखते हैं, ये सब सोर्सेज इंक्लूड करके इन इवेंट्स के बारे में, इन डेट्स के बारे में, हम ये अक्सर भूल जाते हैं कि लोगों की जो इतिहास होती है वो अलग लोगों के लिए अलग होती है, है ना। कोई भी एक इवेंट का जो असर होता है, इम्पैक्ट होता है, वो सब लोगों पे एक जैसा नहीं होता, वो अलग होता है अलग हिस्से के लोगों के लिए। तो इसीलिए अक्सर जो इलिटरेट लोग हैं, जिनको इतने पढ़ने लिखने की समझ नहीं थी, उनके बारे में हमें ज़्यादा पता नहीं है, और उन वो यूजुअली वो जो इतिहास में वो उनके बारे में इतना लिखा नहीं जाता, जैसे ट्राइबल पीपल, पेजेंट्स, वुमेन वर्कर्स। तो अब हिस्टोरियंस धीरे धीरे कोशिश कर रहे हैं कि वो कुछ करके इनके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर पाए और इनको भी इतिहास का हिस्सा बना पाए और इनके बारे में ज्यादा इतिहास में लिख पाए। तो दिस वॉज योर फर्स्ट चैप्टर, हाउ, वॉट एंड वेयर, ठीक है। दैट्स इट फ्रॉम माई साइड, आई एम साइनिंग ऑफ फ्रॉम यू, बट ये मत भूलिएगा कि आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो और आपकी इस वीडियो से अच्छी टेक अवे हो, सो प्लीज लाइक दिस वीडियो, प्लीज सब्सक्राइब टू दिस चैनल, नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मेरा वीडियो रोज जो 6:30 बजे जाएगा, ये वीडियो, मेरे वीडियोस लगातार 6:30 बजे अपलोड होंगे सोशल साइंसेस पे, तो याद रखिएगा कि आप 6:30 बजे रोज यूट्यूब पे लॉग इन करें ताकि आप उस कंटेंट को देख पाए और ताकि आप उससे यूज कर पाए और उससे फायदा उठा पाए। और भूलिएगा मत कि आपको इसे शेयर भी करना है ताकि जो बाकी लोग हैं वो भी इस कंटेंट का फायदा उठाया पाए आपकी तरह। तो सी यू एवरी डे एट 6:30 PM ऑन यूट्यूब। डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ऑन अन अकेडमी चैनल। लेट्स क्रैक इट टुगेदर। एंड यस, डोंट फॉरगेट टू गो एंड चेक आउट द प्लस एंड आइकॉनिक अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन प्लान यूजिंग माय कोड NA01। बाय बाय, साइनिंग ऑफ, सी यू ऑल फॉर द नेक्स्ट क्लास एट 6:30, जहां पे हम एक्सप्लोर करेंगे आपके पॉलिटिकल साइंस का फर्स्ट चैप्टर। सो लेट्स गेट ऑन दिस जर्नी एंड लेट्स मेक सोशल साइंस इंटरेस्टिंग, लेट्स क्रैक इट एंड लेट्स एस अकेडमिक्स।